हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम पढ़ने वाले हैं हार्ट साउंड के बारे में। हमारे हार्ट से कितने साउंड होते हैं? तो मोस्टली हमारे हार्ट से 4 टाइप के साउंड सुनाई देते हैं, जिनमें से हम सबसे पहले को बोलेंगे S1 साउंड हो गया, S2 साउंड हुआ, S3 साउंड और S4 साउंड। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो हमारा S1 साउंड होता है, ठीक है, कैसे मतलब सुनाई देता है। तो ये जो हमारा S1 साउंड होगा, ये क्या, क्लोजर ऑफ AV वाल्व। जब हमारा AV वाल्व क्लोज होता है तब ये हमें सुनाई देता है। इसका जो इंटरकॉस्टल स्पेस होता है वो लेफ्ट में 4 इंटरकॉस्टल स्पेस और फिफ्थ में, मतलब 4 एंड 5 में होता है। तो जो हमारा 4th में होता है वो ट्राइकस्पिड हुआ और 5th में मिट्रल वाल्व। ये क्या, लाउडर होता है, हाई पिच साउंड, ठीक, लॉन्गर होगा 0.05 सेकेंड से आफ्टर क्यूआरएस इंटरवल, ठीक है। इसको हम बोलते हैं आल्सो नोन एज लूप साउंड। इसको देखो क्या बोलते हैं, मतलब ऐसे नॉर्मल लैंग्वेज में सभी ज़्यादातर मतलब बोलते हैं लब या डब साउंड, ऐसे होता है ना, लेकिन इसको हम एक्चुअल में बोलते हैं इसको लूप साउंड। तो अब देखेंगे हम S2 साउंड को। तो अब हम देखते हैं S2 साउंड के बारे में। हमारा जो S2 साउंड होता है वो कहाँ से, ये होता है क्या, क्लोजर ऑफ सेमीनुलार वाल्व। जो हमारे सेमीनुलार वाल्व होते हैं उनके बंद होने से ये साउंड निकलता है, जिसको हम डुब साउंड बोलते हैं। ये सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस में रहता है। देखो, एरोटिक और पल्मोनरी, जो एरोटिक होता है वो राइट इंटरकॉस्टल स्पेस और पल्मोनरी वाला लेफ्ट हो गया इंटरकॉस्टल स्पेस। उसके बाद हम देखेंगे S3 साउंड। ये जो हमारा S3 साउंड होता है वो ड्यूटी वेंट्रिकुलर रेजिस्टेंस, जब हमारे मतलब वेंट्रिकल में कोई रुकावट आ जाती है जिससे ये हार्ट सुनाई, देखो क्या होगा, विन कम फ्रॉम आर्टरी टू वेंट्रिकल। जब हमारा ब्लड आता है आर्टरी टू वेंट्रिकल में, जिससे क्या प्रोड्यूस साउंड, एक साउंड प्रोड्यूस होता है वॉल ऑफ वेंट्रिकल के थ्रू, ठीक है। क्योंकि देखो, बिकॉज ऑफ वेंट्रिकल वाल, ये जो वेंट्रिकल वाल होती है वो गैलोप लाइक फील होती है, जिसको हम बोलते हैं गैलोप साउंड। S3 को हम क्या बोलेंगे, गैलोप साउंड, ठीक है। S3 साउंड आल्सो नोन एज ए वेंट्रिकुलर गैलोप, ठीक, वेंट्रिकुलर गैलोप के नाम से जानते हैं। ये क्या, वेरी लो साउंड होता है, कैन नॉट हियर। इसको हम डायफ्राम से नहीं सुन सकते, मतलब जो हमारा स्टेथो होता है उसमें डायफ्राम होता है, तो हम उसकी तरफ नहीं सुनते, जो पीछे साइड जो बिल होती है तो हम इसको बिल से सुनते हैं। उसके बाद क्या, ST साउंड बेस्ट अस्कल्टेट एट द टाइम ऑफ एक्सपायरेशन। उसके बाद हम देखेंगे S4 साउंड। जो हमारा S4 साउंड होता है ड्यू टू आर्टियल सिस्टोल, जब हमारा आर्टियल सिस्टोल होता है तब ये साउंड निकलता है, जिससे टा साउंड। ये वेरी लो साउंड होता है, इसको हम स्टेथोस्कोप से या बेल से हम अस्कल्टेट नहीं कर पाते। इसको मेजर करने के लिए ग्राफ की ज़रूरत पड़ती है, हेल्प ऑफ फोनोकार्डियोग्राम। ये क्या है, ड्यू टू आर्टियम सिस्टोल, ये आर्टियल सिस्टोल की वजह से आता है, इसको हम आर्टियल गैलोप बोलते हैं। उसके बाद हम देखेंगे लोकेशन ऑफ हार्ट साउंड। जो हमारा, देखो एक सिंपल सी ट्रिक है, APETM, ठीक। तो क्या है, A से क्या है, एरोटिक वाल्व हुआ और सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस में राइट साइड। उसके बाद क्या है, P से पल्मोनरी वाल्व हुआ, सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस बट लेफ्ट साइड। उसके बाद E है, जो मेन होता है वो अप्स पॉइंट, जहाँ पे जो हमारा साउंड होता है वो बहुत तेज़ी से सुनाई देता है, थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस में, ठीक है। उसके बाद क्या है, T से ट्राइकस्पिड हुआ, फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में, और M से क्या, मिट्रल वाल्व, जो हमारा क्या होगा, वो 5th इंटरकॉस्टल स्पेस में सुनाई देता है। मान लो हमारा रिप केस है, मतलब ये हमारी रिप्स है, यहाँ पे ये राइट साइड हुआ, ये लेफ्ट हुआ, यहाँ पे सेकेंड वाले में एरोटिक वाल्व, इधर पल्मोनरी वाल्व हुआ, ये जो बीच में स्टर्नम लाइन है यहाँ पे होता है, इसको मतलब यहाँ पे जो सुनाई देता है इसको हम अप्स पॉइंट बोलते हैं, यहाँ बहुत तेज़ सुनाई देता है। उसके बाद हुआ ट्राइकस्पिड वाल्व 4th में,
और 5th वाले में हमारा हुआ मिट्रल वाल्व। देखो अब हम बात करेंगे अप्स पॉइंट के बारे में। ये अप्स पॉइंट होता क्या है? अस्कल्टेट इन लेफ्ट थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस। ठीक है, ये थर्ड इंटरकॉस्टल लेफ्ट साइड में हम इसको अस्कल्टेट करते हैं। हेड साउंड बिकॉज बिटवीन द सेमी लूनार वाल्व एंड एवी वाल्व, क्योंकि वहाँ पे जो दोनों होते हैं, सेमी लूनार वाल्व भी होता है और एवी वाल्व भी होता है। एरिया बिटवीन S1 एंड S2, ये वही एरिया होता है जहाँ पे S1 और S2 साउंड के बीच में। ठीक, हेल्प इन एब्डोमिनल साउंड क्लियरली अस्कल्टेट। तो ये हमारा हुआ लोकेशन ऑफ हर्ट साउंड। अब हम देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ हर्ट सरफेस। हमारा जो हर्ट है उसके कितने सरफेस हैं? ये डिवाइडेड होता है 2 लेयर में। पहला हमारा हो गया आउटर सरफेस और दूसरा हुआ इनर सरफेस। जो आउटर सरफेस होता है उसको हम रफ सरफेस बोलते हैं और जो हमारा इनर वाला होता है हम उसको स्मूथ सरफेस बोलते हैं। सबसे पहले देखेंगे ये जो हमारा रफ सरफेस होता है ये मेडअप होता है रफ सरफेस से। जो हमारा रफ सरफेस होता है वो कंटेन करता है मतलब कुछ कॉम लाइक स्ट्रक्चर। इसमें कॉम लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिनको हम पेक्टिनेट मसल्स बोलते हैं। ये जो पेक्टिनेट मसल्स होती हैं हेल्प करती हैं कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन में। उसके बाद क्या, रफ सरफेस एंड जो स्मूथ सरफेस है सेपरेट बाय क्रिस्टी टर्मिनल्स। ये जो हमारा रफ सरफेस और स्मूथ सरफेस होता है इनको जो अलग करता है उसको हम बोलते हैं क्रिस्टी टर्मिनल्स। उसके बाद हम देखेंगे स्मूथ सरफेस के बारे में। ये क्या होती है? इनर सरफेस होता है ये। यहाँ पे भी कुछ पिट लाइक स्ट्रक्चर होती हैं, विजुअल होते हैं, जिससे फोसा ओवैलिस बोलते हैं, बिटवीन लेफ्ट राइट एट्रियम एंड लेफ्ट एट्रियम के बीच। देखो यहाँ पे अब हम जानेंगे कि जो पेपिलरी मसल्स हैं मतलब ये क्या होती हैं। ये होती हैं सेम एज टंग। जो हमारा टंग होता है उसके लाइक स्ट्रक्चर होता है ये मसल सीन। ठीक है, ये मतलब जो वेंट्रिकल्स में जो टंग लाइक मसल सीन होती हैं उनको हम पेपिलरी मसल बोलते हैं। ये जो पेपिलरी मसल्स हैं ये कंटेन करता है सम थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर कार्डिएट। ये हमारा वेंट्रिकल है जिसकी मसल्स हैं ये टंग लाइक स्ट्रक्चर है। यहीं पे ही ये छोटे छोटे जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर हैं, ठीक है, ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर हुए इन्हीं को हम बोलते हैं कार्डियक टेंडेंसी। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? देखो, कार्डियक मतलब रोप, टेंडेंसी मतलब जॉइंट टू स्ट्रक्चर, जो दो स्ट्रक्चर को जोड़े। कनेक्ट द पेपिलरी मसल टू एवी वाल्व, जो ये हमारी होती है एवी वाल्व से कनेक्ट रहती है पेपिलरी मसल्स। ठीक है, व्हेन पेपिलरी मसल कंट्रैक्ट होगा, जब हमारी पेपिलरी मसल्स जो है वो कंट्रैक्ट होंगी तो एवी वाल्व क्लोज होगा, और जब हम ये रिलैक्स होगा तब एवी वाल्व ओपन होता है। तो हम इसमें क्या जाने, हम इसमें हार्ट साउंड के बारे में पढ़े। मेनली 4 टाइप के हार्ट साउंड होते हैं, लोकेशन ऑफ हार्ट साउंड के बारे में और स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट सरफेस के बारे में। थैंक यू।